मॉर्निंग। आज हम लोग पढ़ेंगे वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी ऑफ रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर। एक्चुअल में वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी को हम डिफाइन करते हैं एज अ रेशियो ऑफ एक्चुअल वॉल्यूम टू द थ्योरेटिकल स्विफ्ट वॉल्यूम। ठीक है, तो इसमें थ्योरेटिकल स्विफ्ट वॉल्यूम। अब बात करें अगर हम कि थ्योरेटिकल स्विफ्ट वॉल्यूम क्या होता है। स्विफ्ट वॉल्यूम को हम अगर समझें तो क्या होता है कि ऐसे हमारे एक सिलेंडर है, ठीक है, तो इसमें जो टीडीसी से बीडीसी, जो हमारा टीडीसी होता है और बीडीसी होता है, इसके बीच का जो वॉल्यूम होता है इसको हम स्विफ्ट वॉल्यूम कहते हैं। इसमें ये जो सिलेंडर का डाया है इसको डी से रिप्रेजेंट करते हैं और ये लेंथ जो होती है स्ट्रोक लेंथ, इसको हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं। तो हमारा स्विफ्ट वॉल्यूम क्या हो जाएगा, तो इसमें हमारा स्विफ्ट वॉल्यूम हो जाएगा π/4 डी स्क्वायर इंटू एल। जो हमारा सिलेंडर का वॉल्यूम होता है वही हमारा स्विफ्ट वॉल्यूम होता है। तो सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है हमारा π/4 डी स्क्वायर इंटू एल, π/4 डी स्क्वायर इंटू एल। अब अगर हम बात करें एक्चुअल वॉल्यूम एंट्री में क्या होता है, तो वो हम उसको क्या लिखेंगे, वी एंट्री। ठीक है, तो हम अगर स्पेसिफिक वॉल्यूम को बात करें तो वो होता है वॉल्यूम अपॉन मास। तो हम क्या करेंगे, मास को यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे तो हमारा वॉल्यूम क्या हो जाएगा, इसमें क्या हो जाएगा, मास इंटू स्पेसिफिक वॉल्यूम। तो इसकी वैल्यू हम इसमें रख देंगे। अब अगर हमें वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी निकालना है और हमें नंबर ऑफ सिलेंडर दिया हुआ है तो हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं के से, और लेंथ को रिप्रेजेंट करते हैं स्ट्रोक लेंथ को एल से, और जो हमारे आरपीएम दिया रहता है वो हमारा आरपीएम है रोटेशन पर मिनट। तो हम इसको सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 60 से डिवाइड कर देंगे। अब इस वाले फार्मूले में, ये जो हमारा फार्मूला है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का, इसमें जो हमारा एम है ये हमारा मास फ्लो रेट है, ठीक है, जो हमारा केजी पर सेकेंड में है। वी हमारा स्पेसिफिक वॉल्यूम है मीटर क्यूब पर केजी में, और डी हमारा बोर का डायामीटर है, एल हमारी लेंथ ऑफ स्ट्रोक है, एन जो है हमारा नंबर ऑफ सिलेंडर, नंबर ऑफ स्पीड है आरपीएम में, और के हमारा नंबर ऑफ सिलेंडर है। अगर हमें नंबर ऑफ सिलेंडर के नहीं दिया है तो हम इसको 1 से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, अब हमें एग्ज़ाम में कई बार ये वाली इक्वेशन आती है प्रूफ करने के लिए, वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी 1 प्लस सी माइनस सी पी हायर अपॉन पी लोअर टू द पावर 1/n। यहाँ पर सी जो हमारा है वो यहाँ पर क्लियरेंस वॉल्यूम है। अब हम देखते हैं कि हम इसको कैसे प्रूव करेंगे। तो इसमें सबसे पहले अगर हम देखें तो हमारा पीवी डायग्राम बनाएंगे। जो हमारा पीवी डायग्राम है इसमें क्लियरेंस को हमने कंसीडर किया है। ठीक है, ये पॉइंट 1 है और ये पॉइंट 1 2 3 4 जो हमने आपको पिछली क्लास में बताया था कि वॉल्यूमेट्रिक जो हमारा कंप्रेसर है वो एंटी क्लॉकवाइज चलता है और उसका ये पीवी डायग्राम है। इसमें जो हमारा क्लियरेंस वॉल्यूम है इसको हमने V3 से रिप्रेजेंट किया है। ठीक है, तो उसको हमने V3 से रिप्रेजेंट किया है, और स्विफ्ट वॉल्यूम जो है वो हमारा क्या रहेगा, V1 माइनस V4, सॉरी V1 माइनस V3 जो हमारा टोटल वॉल्यूम रहेगा। ठीक है, तो हम वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी अगर हम लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, V1 माइनस V4 जो हमारा एक्चुअल वॉल्यूम है। ठीक है, जो हमने अभी पहले पढ़ा था, जो हमने अभी पहले पढ़ा हुआ था कि ये यहाँ पे वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी इसमें एक्चुअल वॉल्यूम अपॉन स्विफ्ट वॉल्यूम। ठीक है, तो अब यहाँ नीचे देखें अगर हम, तो इसको हम अगर हम वॉल्यूम के टर्म्स में लिखेंगे तो हम कैसे लिखेंगे इसको, V1 माइनस V4 जो हमारा V1 माइनस V4 ये एक्चुअल वॉल्यूम है हमारा, ये हमारा यहाँ पर एक्चुअल वॉल्यूम है V1 माइनस V4, इन दोनों के बीच का जो वॉल्यूम है ये हमारा एक्चुअल वॉल्यूम है, और स्विफ्ट वॉल्यूम क्या है, यहाँ से टोटल वॉल्यूम जो हमारा V1 माइनस V3, क्योंकि V1 हमारी हायर वैल्यू से हमने इसको ऐसे लिख दिया। अब हमारी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी के लिए क्या करेंगे, हम इसमें V3 को ऐड कर देंगे और V3 से माइनस कर देंगे, तो इस वाली इक्वेशन कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब हम क्या करेंगे, V3 को V1 के साथ एक ब्रैकेट में रख लेंगे और V3 V4 को एक ब्रैकेट में रख लेंगे। अब ओवरऑल नीचे क्या है, V1 माइनस V3 है इसमें हमारा यहाँ पे, तो हम इसको क्या करेंगे, अलग अलग कर देंगे, क्योंकि ये एलसीएम लेने पे V1 माइनस V3 हुआ था। अगर हम इसको अलग कर दें, V1 माइनस V3 अपॉन V1 माइनस V3 प्लस V3 अपॉन V1 माइनस V3 माइनस V4 अपॉन V1 माइनस V3, ये हमने क्यों किया, क्योंकि हमें ये वाली इक्वेशन को प्रूफ करना है। ठीक है, तो अब हम इसको लिख दें, तो ये V1 अपॉन V3 है जो ऊपर है, और नीचे इसको तो हम कैंसिल आउट कर देंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा 1। और ये जो हमारा V3 है, V3 हमारा क्या है, क्लियरेंस वॉल्यूम है, इसको हम VC लिख सकते हैं, और V1 माइनस V3 हमारा क्या है, स्विफ्ट वॉल्यूम है, इसको हम VS लिख देंगे, और V4 को हम ऐसे ही करके रखेंगे। ठीक है,
अब हम क्या करेंगे, अगर हम इसमें देखें तो हमारी इक्वेशन क्या बन गई, 1 प्लस सी क्या होता है हमारा क्लियरेंस वॉल्यूम है, क्लियरेंस रेशियो है, ठीक है, तो हमने इसको सी लिख दिया है, ठीक है, माइनस V4 अपॉन, अब हम क्या करेंगे, V4 अपॉन VS जो है इसको हम ऊपर और नीचे VC अपॉन VC से ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे और डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो फिर हम इसको अरेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, 1 प्लस सी माइनस VC अपॉन VS इंटू V4 अपॉन VS, इसको हमने क्या किया, अलग अलग कर लिया है। अब VC अपॉन VS क्या है, हमारा क्लियरेंस रेशियो है जिसको C से रिप्रेजेंट किया है यहाँ पे, ठीक है, तो हमने उसकी जगह क्या रख देंगे, VC रख देंगे। अब हमारा इक्वेशन क्या आ गई है, 1 प्लस सी माइनस सी V4 अपॉन VC। अब अगर हम देखें तो ये हमारी इक्वेशन बन चुकी है। अब हम जानते हैं प्रोसेस जो 3 और 4 है, यहाँ पे अगर हम देखें जो प्रोसेस 3 और 4 है ये हमारी कैसी है, एडियाबैटिक कंप्रेशन है, ठीक है, या एडियाबैटिक कंप्रेशन है और एडियाबैटिक हमारा क्या है, एक्सपांसन है। तो प्रोसेस 3 से 4 हमारा एक्सपांसन है, तो हम क्या लेंगे, PB की पावर n बराबर C, जैसा यहाँ पे है तो हम इसको क्या करेंगे 3 और 4 के टर्म्स में लिख लेंगे। तो हमारा V4 अपॉन, अब अगर हम इसका पक्षांतर कर दें या साइड चेंज कर दें तो क्या हो जाएगा, V4 अपॉन V3 टू द पावर n बराबर P3 अपॉन P4। तो P3 अपॉन P4 में और n का अगर हम इसको यहाँ पर ट्रांसफ़र करेंगे तो क्या हो जाएगा, 1 अपॉन n P3 अपॉन P4, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारा जो V3 है वो हायर प्रेशर है और यह V3 है वो हमारा हायर प्रेशर है और P4 जो है वो हमारा लोअर प्रेशर है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, P हायर अपॉन P लोअर टू द पावर n। तो हम इसकी उठा के वैल्यू हमारी इक्वेशन नंबर 1 में रख देंगे तो हमारी जो प्रूफ हो जाएगी क्या हो जाएगी, 1 वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी बराबर 1 प्लस सी माइनस सी P हायर अपॉन P लोअर, यही हमें प्रूफ करना था, ठीक। थैंक यू।